राजस्थान में भी 4 बच्चों की मौत हो चुकी है, तो अब महाराष्ट्र सरकार ने भी एक्शन लिया है और कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को बैन कर दिया गया है। पंजाब सरकार ने भी कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को बैन कर दिया है और अब जांच भी की जा रही है कि कहीं ये कफ सिरप मेडिकल स्टोर्स में या स्वास्थ्य विभाग अभी भी बेच तो नहीं रहा है, अब भी इसकी सप्लाई तो नहीं हो रही है। ये तमाम तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। मध्य प्रदेश जहां पर 21 बच्चों की मौत हुई, छिंदवाड़ा में सबसे ज्यादा बच्चों की मौत की संख्या सामने आई। महाराष्ट्र में भी अब इस पर रोक लगा दी गई है, तो राजस्थान में 4 बच्चों की मौत और पंजाब में भी कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पर बैन लगा दिया गया है।